हफ्ते की सुबह तेलंगाना के कुत्तागुड़म जिले के कचन्ना पुलिस स्टेशन में गलती से बंदूक की गोली चल जाने से एक हेड कांस्टेबल की मौत हो गई। मरने वाले की शनाख्त संतोष की हैसियत से हुई है, जो कि वारंगल जिले के रहने वाले थे और कचन्ना पुलिस स्टेशन में हेड कांस्टेबल के तौर पर खिदमत अंजाम दे रहे थे। पुलिस स्टेशन में बंदूक की सफाई करने के दौरान मिसफायर हो गई, जिसके नतीजे में संतोष की मौके पर ही मौत हो गई। नाश को पोस्टमार्टम के लिए करीबी सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया और इस मामले में एक केस दर्ज कर लिया गया और तहकीकात जारी है। बताया गया कि 3 दिन पहले संतोष की वालिदैन ने इसकी शादी के लिए एक लड़की देखी थी। इस दौरान संतोष की अचानक मौत से इसके खानदान में गम की लहर दौड़ गई। HKJN फर्नीचर अब एक और नए ब्रांच के साथ फरीद कॉम्प्लेक्स, शास्त्रीपुरम, अवेसी हिल्स लाइन पर। याद रहे, 40 साल से फर्नीचर की दुनिया में भरोसे का एक नाम HKJN फर्नीचर। हमारे यहाँ नए डिजाइन्स का नया कलेक्शन मौजूद रहता है। आपकी ख्वाहिश के ऐन मुताबिक भी फर्नीचर तैयार किए जाते हैं। आली जनाब मोहम्मद नसीर चिश्ती साहब की जानिब से यतीम और गरीब बच्चों के फर्नीचर के लिए खुसूसी डिस्काउंट पैकेज। HKJN मैन्युफैक्चरिंग शोरूम, हमारा पता फरीद कॉम्प्लेक्स, शास्त्रीपुरम, अवेसी हिल्स लाइन, हैदराबाद। HKJN फर्नीचर।